बॉन्जूर, ओला, नमस्ते, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है कुशल और आज की रेसिपी है डेलगोना कॉफ़ी। डेलगोना कॉफ़ी है क्या? ये एक इंडियन बेस्ड बेवरेज है जो कि इंडिया में सर्व होती है, कि इंडिया में फिटी हुई कॉफ़ी कहा जाता है। लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें 2 टेबलस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी डालेंगे एंड 3 टेबलस्पून शुगर। ये आपके ऊपर है कि आप शुगर कितना यूज़ करते हो। एंड देन 3 to 4 टेबलस्पून हॉट वाटर एंड इसे स्टर करते जाना है, मतलब मिक्स करते जाना है अंटिल एक विपी क्रीम बन जाए। ये 5 to 10 मिनट लगेगा इसे बनने में। इसकी जो हिस्ट्री है वो बहुत ही सिंपल है। एक साउथ कोरिया के एक्टर थे जो मकाओ में गए और उन्हें वहाँ एक बेवरेज सर्व की गई एंड वो काइंड ऑफ डेलगोना की तरह टेस्ट कर रहा था। डेलगोना साउथ कोरिया में एक हनी कॉम कैंडी है जो अभी भी वहाँ सोल्ड होती है। तो बस इतनी सी थी इसकी हिस्ट्री एंड वहाँ से डिस्कवर हुआ डेलगोना। लगभग 10 मिनट के बाद जब आप इसे कंटिन्यूसली फेंटते जाएंगे, कुछ इस टाइप का व्हिप्ड क्रीम टाइप का आपको मिलेगा। जब इस टाइप का बनने लगे तो समझ जाना आपकी आपका क्रीम रेडी है। देन सिंपली टेक अ ग्लास जिसमें आप आइस ऐड कीजिए। वैसे मैं ये कोल्ड डेलगोना कॉफ़ी बना रहा हूँ। इफ़ आपको हॉट डेलगोना कॉफ़ी बनाना है तो हॉट मिल्क के साथ यूज़ कीजिएगा। एंड देन मैं चिल्ड मिल्क यूज़ कर रहा हूँ। इसके ऊपर से मैं अब डालूंगा जो हमारी क्रीम हमने बनाई थी, उसे ऊपर से मैं डालूंगा। इसको गार्निश करने के लिए सिंपली मैंने इंस्टेंट कॉफ़ी जो है वो ऊपर से स्प्रिंकल कर दिया हल्का सा। एंड हेयर इट इज़ रेडी डेलगोना कॉफ़ी। बहुत ही टेस्टी एंड रिफ्रेशिंग ड्रिंक है। डू ट्राई एट योर होम। Thanks for watching and do subscribe our channel and do follow our Insta page.